નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો હું ગોટકિયા પ્રવીણભાઈ આપ સૌને આવતીકાલથી એટલે કે તારીખ સત્યાવીસ ફેબ્રુઆરીથી ધોરણ દસના અને ધોરણ બારના તમામ વિદ્યાર્થીઓને મારા અંતરથી શુભેચ્છા આપું છું કે તમે આવતીકાલની પરીક્ષામાં ખૂબ સારી ટકાવારી સાથે અને ખૂબ સારું પેપર છે બધા જ વિદ્યાર્થીઓ લખે વિદ્યાર્થી મિત્રો એના માટે કેટલીક બાબતો આપણે अगाँ थी अगाऊ वीडियो में घनी बड़ी महिती से तुमने तो परीक्षा लक्ष्य आपी थोड़ी एक नी बाबो पे हूँ तुम्हारी तो समक्ष रजू करु छू वैसे तो जीवन भी एक परीक्षा है लेकिन जब कोई छात्र परीक्षा शब्द सुनता है न तो मानो उनके होश उठ जाते हैं आजकल सभी राज्य में बोर्ड की परीक्षा का समय चल रहा है तब यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि जो परीक्षा के तनाव से मुक्त किया जाए जब छात्र परीक्षा खंड में मुक्त मन से एग्जाम एग्जाम पेपर को लिखकर आएंगे अथवा लिखेंगे तब तक उसके सफलता का द्वार हासिल करेंगे और बच्चे आनंद के बिना किसी घबराहट परीक्षा दे पाए इसके लिए जवाबदेही और हम सभी को आपको एक अंतर से एक ऐसी शुभेच्छा देते हैं कि हम आपके लिए क्या किया जाए छात्रों परीक्षा जीवन यात्रा के लिए पद पर रखा एक नवीन कदम है जीवन चलने का नाम है जो पद पर हमें चलने देता है इसलिए परीक्षा के कदम को सहजता से परंतु सतर्कता से रखे जो हमें मंजिल की ओर ले जाता है प्रिय छात्रगण परीक्षा परिणाम की चिंता मत करो परीक्षा सिर्फ एक प्रक्रिया है परिणाम आपके कौशल और ज्ञान का है इसलिए आश्वस्त रहे और परीक्षा का टेंशन कभी न रखे भूल जाओ बीते हुए कल को भूल जाओ बीते हुए कल को दिल में बसा लो आने वाले पल को मुस्कुराओ परीक्षा में चाहे जो भी हो जाए ईश्वर को देना ही होगा परिश्रम के फल को ईश्वर आपके परिश्रम के फल को अवश्य दे गए दुआ है कामयाबी के हर शिखर पर आपका नाम होगा दुआ है कामयाबी के हर शिखर पर आपका नाम होगा आपके हर कदम पर दुनिया का सलाम होगा आप जिंदगी की हर परीक्षा में सफल हो जाए तो आ रीते के बाबू तो मैं हिंदी नींद तमने बात करी ખૂબ ઢેર સારી શુભેચ્છા વિદ્યાર્થી મિત્રો પરીક્ષાની અંદર તમે જે આખા વર્ષ તમે વાંચ્યું છે એ બધું જ પરીક્ષામાં આવે અને પરીક્ષામાં જે આવે બધું જ તમને આવડી જાય એવી સરસ્વતી માતાને પ્રાર્થના કરીએ અને મારા તમામ વિદ્યાર્થી ભાઈઓ બહેનો ખૂબ સારી સફળતા પ્રાપ્ત કરે એવી અંતરથી શુભેચ્છા